बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी उमर फ्रॉम कारमास्टर। जी हाँ, तो जैसा कि आपने पढ़ भी लिया है कि टोयोटा कंपनी अब सुजुकी के लिए अपनी गाड़ियां बनाएगी और सुजुकी का लोगो लगा के उनको। और टोयोटा कंपनी की सुजुकी के साथ पार्टनरशिप 2019 में ही हो गई थी इस चीज़ के लिए, लेकिन 2020 के अंदर उन्होंने इस चीज़ पे काम और 2020 के एंड तक टोयोटा कंपनी सुजुकी की गाड़ियां जो हैं वो सेल करने लग जाएगी सुजुकी के लोगो के साथ, यानी गाड़ी टोयोटा की होगी, लोगो। बाकी यार वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और मैंने यार इंस्टाग्राम का लिंक दे दिया है, उस पर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हूँ। मेरे साथ कोई भी कोई भी सवाल होता है या कोई भी बात होती है तो उधर जाकर मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है miaumer.cm miaumer.cm के नाम से है, तो आप वहाँ जाके मुझे फॉलो भी कर सकते हैं अपनी बात। जी हाँ, तो आते हैं यार वीडियो की तरफ वापस। तो टोयोटा कंपनी ने सुजुकी के लिए गाड़ियां बनानी शुरू कर दी हैं। तो आप यही सोच रहे होंगे कि यार टोयोटा कंपनी ने कौन सी गाड़ियां जो हैं वो सुजुकी, तो वो है रैव4, जो कि रैव4 अक्रॉस के नाम से सुजुकी की तरफ से लॉन्च की जाएगी, लेकिन गाड़ी जो बनाएगा वो रैव4 के बारे में आपको बता, और जो कि रैव4 अक्रॉस के नाम से सुजुकी की तरफ से लॉन्च की जाएगी, लेकिन गाड़ी जो बनाएगा वो टोयोटा होगा पीछे। रैव4 के बारे में आपको बताता चलूँ, तो रैव4 आपके सामने है स्क्रीन पे, सेम यही गाड़ी, लेकिन इसके ऊपर लगेगा सुजुकी का लोगो। ये गाड़ी पाकिस्तान में नहीं आती, लेकिन पाकिस्तान में 2020 के अंदर इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। ये गाड़ी लॉन्च की जाएगी या टोयोटा हैरियर लॉन्च की जाएगी। मुझे अब ज़्यादा इसी गाड़ी का लग रहा है कि टोयोटा पाकिस्तान के अंदर भी सुजुकी के साथ कोलैबोरेशन करके, सुजुकी पाकिस्तान के साथ कोलैबोरेशन करके इस गाड़ी को पाकिस्तान के अंदर लॉन्च कर देगा, जैसा कि यूरोप के अंदर हुआ है। अभी टोयोटा ने सिर्फ रैव4 को सुजुकी की तरफ से लॉन्च किया है। ये सब करने के पीछे एक रीज़न है, वो रीज़न आपको मैं अभी बताता हूँ। सबसे बड़ी रीज़न यही है कि सुजुकी जिमनी जो सुजुकी की तरफ से लॉन्च की गई है, पाकिस्तान के अंदर भी वो लॉन्च की गई है, पहले बाहर लॉन्च की गई थी। पाकिस्तान के अंदर तो वो बस ड्रामा लॉन्च किया गया, उसके अंदर हमें कोई भी फीचर नहीं मिलता, लेकिन जो बाहर लॉन्च की गई है वही कार यूरोप के अंदर लॉन्च नहीं हो सकती। सुजुकी जिमनी का इंजन उधर के कोई रूल्स हैं जिनको वो फॉलो नहीं करता, और उसी वजह से वो गाड़ी यूरोप के अंदर लॉन्च नहीं हो सकती। तो सुजुकी ने टोयोटा के साथ कोलैबोरेशन करके रैव4 को सुजुकी की तरफ से लॉन्च करना है यूरोप के अंदर सबसे पहले। इसके बाद ये भी न्यूज़ आ रही है कि सुजुकी टोयोटा की ग्रैंडे वगैरह या एक्सएलआई जीएलआई की तरफ भी जाएगा, और कंट्रीज में भी। और देखते ही देखते आई थिंक ये दोनों एक कंपनी बन जाएंगी, और ये दोनों सेम गाड़ी और सेम मॉडल्स लॉन्च किया करेंगी ऑल ओवर द वर्ल्ड, जिसपे बैच जो है वो सुजुकी का आ जाया करेगा, गाड़ी टोयोटा की तरफ से होगी, टोयोटा बनाएगा, और ऐसा कुछ इनका सीन होने वाला है। ऐसा नहीं है कि ये सब पहली बार हुआ है और ये न्यूज़ पहली दफ़ा आ रही है। सुजुकी कंपनी पहले भी मज़दा के लिए अपनी गाड़ियां बनाती रही है जापान के अंदर, और अब सुजुकी ने टोयोटा के साथ पार्टनरशिप कर ली है, और ये दोनों पार्टनरशिप के साथ चलेंगे और अपनी गाड़ियां लॉन्च करेंगे। जैसा कि आपने पाकिस्तान के अंदर देखा भी होगा कि बाहर से जो गाड़ियां आती हैं, निसान की नोट होती है और उसके पीछे मज़दा का लोगो लगा होता है, सेम वही सिनेरियो है। ऐसा ही सिनेरियो इन्होंने क्रिएट किया है। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं हाजिर हूँगा एक बेहतर अच्छी वीडियो के साथ। दिस इज़ मी उमर साइनिंग ऑफ। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।